Good morning, students. How are you? Are you fine? Okay. Today we are going to learn about the synonyms and the antonyms in page number 38. There are many synonyms and antonyms in our lesson, but there is a story. We have to replace the synonyms into antonyms and the antonyms into synonyms. There are red color words and the blue color words. You read and you do it in your notebook and the learn. J-U-N-G-L-D. Jungle. Jungle means a forest. C-U-N-N-I-N-G. Cunning. Cunning means a T-R-I-C-K-Y. Tricky. बहुत अच्छा लग रहा है हाँ ऐसे लोगों को बोलते हैं ऐसे जानवरों को भी बोलते हैं खाने के लिए ट्रिकी Q U I C K क्यूक F A S T fast बहुत तेजी से करने के लिए do fast टीचर क्लास में बोलते हैं do fast do quickly that's H O U S E house H O U S E home B E A U T I F U L beautiful means P-R-E-T-T-Y pretty sundar K-I-N-D-S kinds T-Y-P-E-S tides अलग-अलग तरह की हम ऐसे बोलते हैं यह kinds है kinds D-I-L-F-E-R-E-N-G different different means unlike U-N-L-I-K-E like different means अलग अलग तरह की होता है ये है dislike understand and now antonyms opposites T I N Y tiny tiny means छोटा B I G big L A R G large large का opposite है S M A double L small S H O R T short short का opposite है L O N G long D O M E S T I C domestic domestic का opposite W I L D wild domestic means जो हम पालते हैं इसको बोलते हैं domestic आने का इस हमने रट दिया था इसको opposite wild जो जंगली जानवर होते हैं F W O L I S H foolish foolish means मूर्ख होते हैं W I S E wise wise means demand I-N-S-E-C-T insect insect means a kida its opposite is big shot B-I-G-B-S-E-C-T short big shot means a kucha bada kida to bahut chota chota hota hai ha ye bada janwar ke liye hum big shot bol sakte hain insect insect ka opposite hai big shot samajh mein aaya Do it in your notebook and read 5 times and that learn. Okay. Today we are going to learn the grammar section, proper noun and the common in our book. Already we learned about the noun. Last year also we learned about the noun. What is noun? The definition of noun is Noun is the name of a person, place, animal or thing. Do you remember? If you forget, you revise. Okay? Noun is the name of a person, place, animal or thing. Kisi, vyakti, vastu, sthan, cheeje, adi, shabdon ko hum kya bolte hain? नाउन बोलते हैं संज्ञा बोलते हैं हिंदी में नाउन क्या है संज्ञा संज्ञा किसे कहते हैं हिंदी में भी ये लर्न कर पाया ओके वो सेम चीज है इंग्लिश में भी नाउन ये नाउन हमने लर्न किया नाउन फाइव टाइप्स देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ नाउन्स इसमें हमको अभी टू काइंड्स लर्न इसी क्लास में ओके इसी लेसन में
प्रॉपर नाउन के बारे में और कॉमन नाउन के बारे में. फाइव नाउन सर, प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन, कलेक्टिव नाउन, अब्स्ट्रैक्ट नाउन एंड मेटीरियल नाउन. ऐसे फाइव एंड नाउन. कलेक्टिव नाउन मे बी यू लर्न इन जीके ऑल्सो आई थिंक, but in this lesson we learn proper noun and common noun. What is proper noun? A noun that names a particular person, place, animal or thing is called a proper noun. Proper noun kya hai? A noun that names a particular person, place, animal or thing is called a proper noun. किसी एक व्यक्ति और एक जानवर, एक जगह, एक चीज, ऐसे किसी विशेष एक एक के लिए जो नाम हम यूज करते हैं वो ये proper noun. अपने क्लास का किसी एक जगह का नाम बोलो. मैं भूमि, भूमि कितना है अपने क्लास में? एक भूमि है, है वो प्रॉपर नाउन, समझ में आया? और किसी का नाम भी ले लो. निशान, एक बच्चे का नाम है निशान अपने क्लास का, हाँ उसी तरह सभी का नाम प्रॉपर नाउन में आ जाएगा. और कॉमन नाउन नेक्स्ट, ये नाउन दैट नेम्स एनी पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग इज कॉल्ड ए कॉमन नाउन. जो एक समूह के लिए हम यूज करते हैं ऐसा नाम को कॉमन नाउन बोलते हैं. सभी के लिए एक नाम यूज करते हैं. अपने क्लास में गर्ल्स है, कितना गर्ल्स? बहुत सारा गर्ल्स. सारे गर्ल्स के लिए हम गर्ल्स का शब्द यूज करते हैं, उसमें सारी लड़कियां आ जाती हैं. और बॉयज, बॉयज के लिए सारे लड़के के लिए हम बॉयज बोलते हैं. ऐसा शब्द है कॉमन नाउन, सारे लड़कियों के लिए एक नाम, सारे लड़कों के लिए एक नाम. और सारे औरत के लिए हम क्या यूज करते हैं? मेन. सारे आदमियों के लिए क्या यूज करते हैं? एमएन, मेन. ये शब्द है कॉमन, समझ में आया? अभी हम देखेंगे प्रॉपर नाउन में कॉमन नाउन में एग्जांपल. ये अपना नोटबुक में लिखना और याद भी करना, समझ के रखना. ये नाउन का डेफिनेशन याद करके रखना है हमेशा के लिए, और प्रॉपर नाउन कॉमन नाउन ये दोनों याद करके रखना है. ये कितना कौन सी क्लास में हम जाएगा इसके बिना इंग्लिश में कुछ भी नहीं चलता. ये सारे क्लास में चाहिए, इसलिए याद रखना. अभी इसी क्लास में लैंड करके अगला क्लास में छोड़ के जाना ऐसा नहीं, हमेशा अपना साथ रहना. इसलिए अच्छे से याद करना रोज रिव्यू करके. प्रॉपर नाउन में लूलू, अपना लेसन का एक कैरेक्टर है लूलू. कौन था लूलू? एक लड़की का नाम था इमली. इमली कौन था? एक एलिफेंट का नाम. नवंबर, नवंबर एक महीने का नाम. मंडे एक दिन का नाम. गंगा एक नदी का नाम. ऐसे एक एक के लिए हम यूज करते हैं. गोवा, गोवा एक स्टेट का नाम. राजस्थान, राजस्थान अपना स्टेट का नाम. अनवी अपने क्लास का बच्चे का नाम है. और कार्तिक, कार्तिक भी अपने क्लास में है. और हर्ष भी है. ये एक एक बच्चे के लिए यूज करते हैं. एक एक के लिए जो नाम यूज करते हैं वो ये प्रॉपर नाम. नेक्स्ट कॉमन, कॉमन नाउन देखो गेट, एलिफेंट. सारे हाथी के लिए एलिफेंट बोलते हैं, सारे लड़के के लिए गेट बोलते हैं. मंथ कितना महीने होते हैं? 12 महीने के लिए हम मंथ बोलते हैं. और वीक डे कोई से भी दिन के लिए वीक डे बोल सकते. रिवर बहुत सारा नदियां होते हैं दुनिया में, ये कोई सारे नदी को मिला के हम रिवर बोलते हैं. स्टेट अपना देश में कितना स्टेट है? 29. वो सारे
सभी को हम स्टेट बोले अपना राजस्थान अपना स्टेट है और कश्मीर कश्मीर नहीं कश्मीर अभी यूनियन टेरिटरी में हो गया और यूपी बिहार बंगाल ये सारे स्टेट है ये सभी को हम स्टेट बोलते हैं कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट मीन्स भूखंड एशिया यूरोप अफ्रीका अमेरिका ऐसे कॉन्टिनेंट होते हैं बड़ा सा उसमें कई देश होते हैं ऐसा बड़ा सा एरिया को बोलते हैं कॉन्टिनेंट कौ कितना गाय होता है सवारे गाय के लिए कौ बोलते हैं लायन बहुत सारा लायन होता है जंगल में ये सभी के लिए लायन होते हैं डॉग कितना तरह की कुत्ते हैं अपने देश में बहुत सारे हैं ये सारे मिला के हम इसको डॉग बोलते हैं ये है कॉमन समझ में आया एक विशेष व्यक्ति वस्तु स्थान ऐसा चीजों के लिए प्रॉपर नाम यूज करते हैं एक जैसा सारे चीजों के लिए कॉमन नाम यूज करते हैं समझ में आया ये अपना कॉपी में लिख लेना और डेफिनेशन लर्न करना नाम का प्रॉपर नाम का कॉमन ये सारे अपने कॉपी में लिखो याद करो और रेडी करते रहो ओके थैंक यू